शब्दों से क्या बात कर रहा है? मुझसे कर। जे बात। हाँ जे बात। अरे एक एक करके सामने आ, सबको देख लूंगा। कोई नहीं मारेगा इसे। वाह, अरे एक ही तो मर्द मिला है रे इस गांव में। वाह मुखिया वाह, अरे तूने जिगरा खुश कर दिया। वाह, अब मजा आएगा लड़ने में। अब होगा मुकाबला बराबरी का। अकेले लड़ने की बात कर रहा था मुखिया, फिर अपने बिटवा को साथ क्यों लाया? उलट खपड़िए, हमसे लड़ने की हिम्मत तो जुटा लोगे, पर कमीनापन कहां से लाओगे? मेरे मन को भाया, मैं कुत्ता काट के खाया।